हेलो गाइस, वेलकम टू माय वीडियो। तो आज के वीडियो में मैं लाया हूँ एंट एस्पोर्ट्स GP310 वायरलेस गेम पैड। आप देख सकते हैं कि ये कितना बढ़िया दिख रहा है। ये तो इसका बॉक्स है और आप देख सकते हैं कि किन किन चीज़ों के साथ कंपेटिबल है। आप इसे PS3 से कनेक्ट कर सकते हो, एंड्रॉयड यानी आपके मोबाइल वगैरह में चल जाएगा, PC से भी कनेक्ट कर सकते हो और अपने लैपटॉप वगैरह से भी, और ये टीवी से भी कनेक्ट हो जाएगा। इसके अंदर 3 एडजस्टेबल वाइब्रेशन लेवल्स भी आपको मिल जाएगी। इसके अंदर वाइब्रेशंस भी है, देख सकते हैं कि इसका बॉक्स कितना बढ़िया है। तो हम लेफ़्ट साइड में देखें, यहाँ पे GP310 वायरलेस गेम पैड लिखा आता है, और अगर हम राइट साइड में देखें, यहाँ पे एंट एस्पोर्ट्स GP310 वायरलेस गेम पैड लिखा आता है। आप देख सकते हैं नीचे की तरफ ये सब लिखा आता है, बाकी ऊपर की तरफ एंट एस्पोर्ट्स और बाकी। अब हम इसे अनबॉक्स करते हैं। तो अनबॉक्सिंग से पहले मैं आपको बता दूं कि सबसे पीछे इसके कुछ फीचर्स है, जैसे कि डायरेक्शन बटन्स, जॉयस्टिक्स और एक्शन कीज आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। बैटरी दे देगा आपको इसके अंदर 350 mAh की बैटरी, चार्जिंग 1.5 to 2 आवर्स के आसपास। डायमेंशंस 15.5 x 10.5 मल्टीप्लाई बाई 6 सेमी। प्रोडक्ट वेट 189 ग्राम। तो ये हो गया। चलिए हम इसे अनबॉक्स करते हैं। तो जैसे ही हम इसको अनबॉक्स करते हैं, यहाँ पे आ जाता है हमारा गेम पैड। जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये जॉयस्टिक्स हो गई इसकी, ये डायरेक्शन बटन्स हो गए, ये होम का बटन, टर्बो का बटन, सेलेक्ट का बटन, स्टार्ट का बटन, क्लियर का बटन और XABY बटन्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। इसको रखते साइड में और देखते हैं हमें बॉक्स के अंदर क्या क्या मिल गया है। बॉक्स के अंदर हमें मिल जाती है एक केबल, जिससे आप इसको मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हो, और मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए भी आपको ज़रूरत होगी इस चिप से। इस चिप से आप किसी भी डिवाइस के HDMI पोर्ट पे लगा के आप उसके अंदर इस गेम पैड से खेल सकते हैं। बाकी मैं आपको बताऊं और क्या मिल जाता है हमें। हाँ, और मिल जाता है ये एक चार्जिंग केबल, जिसे आप अपने चार्जर में लगा सकते हो। चार्जर इसके साथ मिलाती है, और ये एक यूज़र मैनुअल। और बाकी देख लेते और क्या है। बॉक्स हो गया है खाली, बॉक्स को रखते साइड। हम चलते अपने गेम पैड की तरफ। तो ये देख सकते हैं, ये आ गया हमारा कंट्रोलर। देख सकते हैं यहाँ पे तो इसके ट्रिगर्स भी है, जैसे कि Z12, ZL, L, R और ZR, ये इसके ट्रिगर्स मिल गए हमको। पीछे की तरफ देखिए, यहाँ पे सिर्फ एंट एस्पोर्ट्स GP310 लिखा था और कुछ नहीं। तो ये तो हो गया हमारा बॉक्स, यानी हमारा कंट्रोलर। देख सकते हैं कि कितना बढ़िया लग रहा है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि हम इसे अपने मोबाइल से कनेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो इसको मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए आपको ये वाली केबल लेनी है। अब इस वाली केबल में आपको ये वाली चिप को इस तरह से इसके अंदर लगा देना है। सो गाइस, मैंने इस चिप को इस केबल में लगा दिया। अब आपको कुछ नहीं करना। अब आपको अपने मोबाइल की चार्जिंग पोर्ट, यानी जहाँ से आपका मोबाइल चार्ज होता है और जहाँ पे उसकी केबल डलती है, और चार्जिंग पोर्ट के अंदर आपको इसे ऐसे करके लगा देना है। जैसे आप उसे लगा दोगे, आपको इसे स्टार्ट करने के लिए कुछ नहीं करना है। एक बार आपको होम का बटन प्रेस करना है। जैसे आप होम का बटन प्रेस करोगे, यहाँ पे ऊपर अगर ये कनेक्ट कर दोगे अपने मोबाइल से, तो यहाँ पे ऊपर एक ही लाइट आएगी, बस एक लाइट आएगी, मतलब आपका मोबाइल इससे कनेक्ट है। बाकी मैं आपको बता दूं कि इसे अपने टीवी से कनेक्ट कैसे करना है। तो टीवी से कैसे करना है, लाइए मैं आपको बताता हूँ। सो गाइस, जैसे आप देख सकते हैं, चाहे तो आप इसे अपने सेटअप बॉक्स के HDMI पोर्ट में भी लगा सकते हैं, या आपके सेटअप बॉक्स, अगर आपका सेटअप बॉक्स एंड्रॉइड है तो आप इसे अपने सेटअप बॉक्स में भी लगा सकते हैं। नहीं तो फिर आप इसको अपने टीवी में लगा दीजिए। टीवी में भी लगाने के लिए आपको ऐसा ही करना है। आपके टीवी के बैक साइड में आप देखिएगा कि वहाँ पे एक HDMI पोर्ट होएगा, जैसे कि इसके अंदर HDMI लिखा है। अब आपको इस HDMI के अंदर ये वाला जो मिल रहा है,
इस चिप को आपको इसके अंदर लगा देना है। जैसे ही आप लगा देंगे आपका कंट्रोलर इससे कनेक्ट हो जाएगा। तो ये तो थी कुछ, तो आज मैंने आपको बता दिया कि आज मैंने अनबॉक्सिंग करके बता दी कंट्रोलर की। सो गाइस, आज का वीडियो बस यही तक था। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप मेरे वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू।